हेलो गाइस, देख सकते हो आप मौसम बहुत ही बढ़िया हुआ है। बढ़िया धूप लगी हुई है। इसी बढ़िया मौसम में देख सकते हैं आज हमने चाय बनाई है अपने लिए, क्योंकि मौसम बहुत ही बढ़िया हुआ है। और साथ में गाइस हमने इसके साथ स्नैक्स या फिर नमकीन भी रखी हुई है। तो आप गैस कीजिए कि हम इसके साथ क्या खा सकते हैं। तो चलो मैं ही बता देता हूँ आपको। हम इसके साथ बाबा जी की नमकीन खाएंगे चाय के साथ, जो बहुत ही बढ़िया लगती हैं। तो बस, ओके बाय।